नमस्कार दोस्तों, आज जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास एक सोनी का सेट आया हुआ है। सोनी में ये प्रॉब्लम आती है कि इसकी आवाज़ गायब हो जाती है और इसमें कभी कभी आपके ऐसी प्रॉब्लम आती है कि एक बार आप वॉल्यूम की नॉब घुमाएंगे तो वॉल्यूम सीधा 50 पे पहुंच जाती है और एक बार आप कम करेंगे तो बिल्कुल 0 पे आ जाती है। इससे किसी भी सेट को आप घर बैठे रिपेयर करवा सकते हैं। एड्रेस हमारा डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हैं और हमें फ़ोन करके पूछ सकते हैं। ये अब हमारे पास जो सेट आया हुआ है उसे देखते हैं और रिपेयर करते हैं। ये देखिए, ये वो सेट है जिसमें कोई भी वॉल्यूम नहीं है। स्पीकर वगैरह हमने सब जॉइंट कर रखे हैं। इसमें यही प्रॉब्लम आती है कि आपकी साउंड चली जाती है। सोनी 500 और 505 सेम यही प्रॉब्लम आती है और आपकी पेन ड्राइव भी नहीं चलेगी। पेन ड्राइव पे आपकी नो डिवाइस आएगा। ये देखिए, चलिए अब हम इसे रिपेयर करते हैं। चलिए अब इसे रिपेयर करते हैं। A few moments later. देखिए, अब इसे हमने टोटल पैक कर दिया है। अब चलिए इसे चला के देखते हैं। फाइनल टेस्टिंग। अब ओके हो चुका है ये सेट। इसमें पेन ड्राइव भी चला के देखते हैं अब। ये भी ओके है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके हमें बताएं आपको कौन से सेट की ज़रूरत है या किसकी वीडियो चाहिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।